गुड मॉर्निंग। हेलो, गुड मॉर्निंग। माशा, आंखों के आगे माशा है आर्या के। कहाँ? और ये आर्या का है चाय टाइम। क्या पिएगी? क्या पीना आर्या ने? ओह ये देखो छोटू सा आर्या का ग्लास, छोटू सा। ये रहा। रुको रुको, गर्म है अभी। मैंने अपने में से थोड़ी सी डाली है। ये देखो मिनी ग्लास आर्या का, छोटू सा प्यारा सा, है ना। और इसको दवाई दे के तो मैं थक गई, है ना। तो मैंने सोचा थोड़ी चाय दे देती हूँ काली मिर्च डाल के। अदरक तो थी नहीं, काली मिर्च डाल दी थी मैंने, तो शायद कुछ फर्क पड़े इसको। इसको खांसी हो रखी है। पहले तो बहुत जोर से बुखार भी था। बुखार तो नहीं है पर खांसी नहीं गई इसकी। 1 हफ्ता हो गया है। दवाई भी दे रही हूँ मैं इसको। डॉक्टर ने बोला 2-3 दिन दे सकते हो बस दवाई। वो तो मना ही करी थी, फिर उसने बोला चलो ज़्यादा है तो दे देते हैं। मैं बेबी। ओहो, कितनी एक्टिंग में खो जाती है। देखो होए, ये डॉल क्या कह रही है? डॉल होगी ठंडी चाय आपकी? रुको, ठंडी पियेंगे थोड़ी सी, हल्की सी नवाई नवाई। मुझे भी कोल्ड है। उस दिन हम लेक पे गए थे, थोड़ा हल्की हल्की बस थोड़ा सा सर ही गिला हुआ था, उसी में हो गया। और घर आते ये भी नहीं है कि हम उसी टाइम पहुंच सकते थे। घर आके पहुंचा तो वैसे ही सूख चुका था, फिर भी बीमार हो गया। क्या मम्मी गर्म है अभी तो? अभी गर्म मम्मी नहीं है, वो चाय है। चाय है। ला मैं हैंकी लेके आई। लाओ दिखाओ नाक। अरे रुको रुको, साफ कर दो, बच्चा परेशान नहीं होगा फिर। बस देखो कैसे टीवी देखती है लड़की। कैसे करता? आज लुक्का छिपी कैसे खेल रहा था? क्या? ओए, बाहर घूम रहे हैं वो रात को हमारी तरह। देखो रात को बाहर घूम रहे थे बारिश में और फिर बीमार हो गए। कैसे हंसते हो आप? हंस के दिखाओ, हंस के दिखाओ, हंस के। क्या क्या है? पैर पे क्या है? ओह, चुप हो जाऊं मैं? चलो ठीक है, आर्या को चाहिए मैं चुप हो जाऊं। ठीक है, अब आर्या चाय पिएगी। चलो देखें। ठंडी कर रही है देखो, जब भी गर्म चीज का नाम सुनती है ना ऐसे करने लग जाती है। लाओ खिलाएंगे। ओए होए, चिक्कू चिक्कू। चाय गरम पियो, देखो थोड़ी थोड़ी। हाँ, कैसी है? कैसी लगी? टेस्टी। और अच्छी अच्छी नवाई पी लेती है अब तो ये। पहले तो डरती थी गरम से, मुंह पे भी नहीं लगने देती थी जब से इसका हाथ जला था। और वहां तो दिखाओ कैसे गुत्थी बना रहे हो आप। कैसे गुत्थी बनाते लड्डू? कैसे कैसे कर रही है? इधर दिखाओ कैसे कर रहे हो आप। देखो नौटंकी, देखो इसकी, दिखाओ नौटंकी। डैडा को दिखाओ कैसे चाय पी। आ, पी लिया भाई। लो अब खुद से पियो, गरम नहीं है। दोनों हाथ से, दोनों हाथ लगा। हाँ, ये खुद से पी लिया भाई। खुद से पीना मेरा बेबी। अब मैं भी पी लूं? और चाय पीना सिखा देंगे ये तो मुझे। मांगा करूंगी तब देंगे भी नहीं, है ना। अभी चाय पिला रहे हैं मुझे। ध्यान सारा उसी में है। कैसे कर रहे हैं वो?
बर्थडे बर्थडे बर्थडे। ओए वो खा रहे ना पेस्ट्री के कोई इसको उसको देख के करती है बर्थडे बर्थडे। जब से केक काटा है ना बर्थडे पीस ने तब से बर्थडे बर्थडे करती रहती है। अच्छा चलो बोलो टाटा, मेरे को पीने दो। और फिनिश कर दिया। लो भाई आर्या ने तो कर दिया फिनिश और मैंने तो अभी पिया भी नहीं। दिखाओ फिनिश किया, दिखाओ। ये फिनिश कर दिया। देख क्या बस खत्म हो गया। लाओ छोड़ो चलो ठीक है हो गया फिनिश कर दिया आर्या ने। अब ठीक हो जाएगा है ना। शाम को अदरक वाली और वो दूंगी जो मम्मी बताते हैं ना। अरे अब तो देना ही पड़ेगा, दवाइयों से छुट्टी चाहिए तो। शाम को दूंगी इसको काली मिर्च और अदरक डाल के शहद में थोड़ी सी, है ना मेरा बेबी। ठीक हो जाएगा फिर। लो मुंह साफ करो चलो। ये बस चलो बाय करो। बाय, मेरे को लगना है काम पे और आ रहा की होगी चाय। चलो बाय।